डियर स्टूडेंट्स, अब हम नेक्स्ट डिजीज़ के बारे में बात करेंगे और वो है वूपिंग कफ यानी कि कुक्कर खांसी या काली खांसी। तो ये क्या होता है और इसके उद्भवन काल, संक्रामक अवधि, सिम्टम्स, इम्यूनाइजेशन, प्रिवेंटिव मेजर्स एटसेट्रा के बारे में हम बात करेंगे। इससे पहले कल वाले लेक्चर में हमने बात की थी डिप्थीरिया की, और उससे पहले डिजीज़ के अंदर जो भी डेफिनेशंस हैं उसके बारे में आपको बताया था। तो जो काली खांसी है, वूपिंग कफ इसको बोलते हैं, ये एक सीरियस इन्फेक्शियस डिजीज़ है जो कि खांसी होती है रोगी को, और बहुत तेज़ खांसी होती है, एक लाउड नॉइस के साथ जब भी वो सांस लेता है तो उसको वूपिंग कफ या काली खांसी कहते हैं, कुक्कर खांसी जिसको बोलते हैं। तो ये रोग जो है ये श्वसन संबंधी तीव्र संक्रामक रोग है, और इस रोग पे खांसी के साथ बुखार भी रहता है। शुरू में खांसी जो है काफ़ी हल्की होती है, बाद में बढ़ती जाती है, और एक बहुत ही लाउड वॉइस के साथ जो है रोगी को ये होती है, और 8-10 दिनों के बाद तो ये अपना उग्र रूप धारण कर लेती है, और बच्चे को जो है खांसी के दौरे भी पड़ने लगते हैं। लगातार खांसी से अजीब सी आवाज़ निकलती है, और इस आवाज़ को हूप कहते हैं, WHOOP हूप कहते हैं, और इसी कारण इस रोग का नाम वूपिंग कफ भी है। यह जो है शिशु में व 5 वर्ष से कम आयु के बच्चों में बहुत अधिक होती है, लेकिन हाँ किसी को भी हो सकती है। ठंडे प्रदेश और ठंडी ऋतु में यह रोग अधिक होता है सर्दी के कारण, और मृत्यु दर भी इसमें काफ़ी देखने को मिलती है। ये इस रोग को जो फैलाने वाला जीवाणु है उसको बोर्डेटेला पर्टुसिस कहा जाता है, और यह रोग जो है विश्व के लगभग सभी देशों में पाया जाता है। चीन में इस रोग को 100 दिन वाली खांसी यानी कि 100 डे कफ कहा जाता है। सर्दी एवं बसंत ऋतु में यह रोग बहुत ही अधिक होता है, और अभी मैंने बताया ठंड के मौसम में इसके जीवाणु जो हैं बहुत अधिक पनपते हैं और रोग को फैलाते हैं। इसके जो जीवाणु हैं वो कई प्रकार के होते हैं, मुख्यतः 3 तरह के होते हैं, जिनमें से बोर्डेटेला पर्टुसिस तथा बोर्डेटेला पैरापर्टुसिस जो है बच्चों में काली खांसी फैलाते हैं, और इसकी तीसरी जाति जो है वो जानवरों में रोग फैलाती है। तो बोर्डेटेला पर्टुसिस के जीवाणु जो है श्वसन मार्ग के ट्रैकिया, ब्रोंकाई और ब्रोंकोलिस में प्रवेश करके वहाँ के जो एपिथेलियल लेयर है उस पर आक्रमण करते हैं और घाव पैदा करते हैं। शुरू में व्यक्ति को हल्का बुखार होता है, जुकाम होता है, खांसी होती है, और अभी मैंने बताया बाद में यह उग्र रूप धारण कर लेती है और एक अजीब सी आवाज़ आने लगती है, जिसको हम वूपिंग कफ या वूपिंग कफ कहते हैं, यानी कि काली खांसी कहते हैं। इसका जो प्रसार है सीधे संपर्क से या संक्रमित पदार्थों से होता है, जैसे पहले भी आपको बताया है कि ये एक छूत की बीमारी है, और जब व्यक्ति खांसता है, छींकता है तो लाखों की संख्या में जीवाणु जो है वातावरण में फैलते हैं, और उस वातावरण में सभी जो सांस लेते हैं तो ये बीमारी जो है फैलने का डर रहता है। रोगी के इधर उधर थूकने तथा नाक के स्राव को जहाँ तहाँ पहुँचने से भी रोग फैलता है। रोगी के बर्तन, कपड़े, रुमाल, तौलिया और अन्य वस्तु उपयोग में लाने से भी रोग फैलता है, और रोगी व्यक्ति के सीधे संपर्क से भी रोग फैलता है। इसका जो उद्भवन काल है 7 से 14 दिन का है, यानी कि 7 से 14 दिन तक जो है इसके सिम्टम्स पैदा हो सकते हैं। फिर इसके होस्ट फैक्टर्स क्या हैं? ये रोग अधिकांश तौर पर छोटे बच्चों यानी कि शिशु और 5 वर्ष से कम आयु के बच्चों में होता है। 6 महीने के बच्चों को ये रोग बुरी तरह से परेशान करता है, और मृत्यु का भी डर रहता है इसमें, और लड़की की अपेक्षा लड़कियों में ये रोग अधिक फैलने का डर रहता है। फिर हम बात करें संक्रामक अवधि की, तो ये है लक्षण उत्पन्न होने से लगभग 3 सप्ताह तक। फिर है इसका सिम्टम्स यानी कि क्या इसके लक्षण है। शुरू में बुखार होता है, खांसी रहती है, 8-10 दिन तक काफ़ी तेज़ खांसी होती है,
बच्चे को खांसी के दौरे पड़ने लगते हैं। खांसते खांसते आंखें लाल हो जाती हैं, मुंह व होंठ जो है नीले पड़ सकते हैं। रोगी सांस लेते समय कठिनाई अनुभव करता है, लंबी लंबी सांस लेने लगता है, भूख में कमी आ जाती है, खाना अरुचिकर लगता है, कमजोरी आने लगती, नींद नहीं आती है और दिन की अपेक्षा रात के समय ये प्रॉब्लम ज़्यादा रहती है और काफ़ी कमजोरी आ जाती है। तो ये सारे सिम्टम्स जो हैं देखने को मिलते हैं। फिर हम बात करेंगे कि कैसे बचा जा सकता है रोगी को। बचाव के उपाय: रोगी को पहचान करके तुरंत अलग रखना चाहिए, उसको अस्पताल ले जाकर उसकी जांच शुरू कर देनी चाहिए और उपचार शुरू करवाना चाहिए। और रोगी बच्चे को कम से कम 2 से 3 सप्ताह तक, अगर वो स्कूल जा रहा है तो नहीं भेजना चाहिए। रोगी बच्चे के साथ स्वस्थ बच्चों को खेलने नहीं देना चाहिए, अलग रखना चाहिए। रोगी की कमरा है, वस्त्र है, उसका जो सामान सामग्री, पेंसिल, ज्योमेट्री बॉक्स का सामान है, टॉयज़ हैं, जो भी सामान वो उपयोग में ला रहा है उसको भी सम्मिलित करना चाहिए। तो इन सभी बातों का जो ध्यान रखना अनिवार्य है। उसके बाद है इम्यूनाइजेशन। समय से डीपीटी का टीका लगाकर बच्चों को इस रोग से बचाया जा सकता है। डीपीटी का टीका जो है मृत बैसिलस से तैयार किया जाता है। यह टीका 1.5 महीने से शुरू करके 9 माह की उम्र तक 3 खुराक में दिया जाता है। 2 टीकों के बीच 1 माह का अंतराल रहता है। यदि पहला 1.5 माह में तो फिर दूसरा 2.5 और फिर तीसरा जो है 3.5 माह में दिया जाता है। इसके बाद बूस्टर डोज 18 से 24 माह यानी कि 1.5 से 2 वर्ष में, फिर 5 वर्ष की आयु में दिया जाता है। किंतु विशेष परिस्थिति में, जैसे समुदाय में अगर काली खांसी फैली हो, तो डीपीटी का टीका नवजात शिशु में 1 महीने की उम्र में ही लगा देना चाहिए और यह टीका जो है मांसपेशियों में सुई लगाकर दिया जाता है। तो ये है काली खांसी के बारे में। तो इसलिए इसकी जानकारी होने से जो है रोग से बचा जा सकता है। थैंक यू।